Good morning, children. So here I am with the NIF topic, that is bees, chapter number 5 from English literature. So let's move on to today's chapter, that is bees. So what are bees? Bees kya hai? Bees ka matlab, jaise ki aap yahan pe picture mein bhi clearly dekh sakte ho, that is honey bee, madhu makhi. So uske baare mein in brief we are going to study. Now get set. Do you know me? Kaun pooch raha hai? That is bees. Do you know me? Aap kya mujhe jante ho? I am a bee. I am a bee. I make honey for you. Main aap logo ke liye honey banata hu. So they call me honey bee. Because I make honey, so they call me honey bee. क्योंकि मैं honey produce करता हूँ इसीलिए मुझे बोलते हैं सब लोग क्या honey bee. I have to work very hard. मुझे बहुत मेहनत से काम करना पड़ता है. I never sit idle. मैं कभी भी free नहीं बैठता. बिना कुछ काम किए मैं कभी भी नहीं बैठता. Idle, that is doing nothing. What's the meaning of idle is to do nothing at all, free baithna. So wo kya bol raha hai? Main kabhi bhi free nahi baithta. I don't sit idle. People call me the busy bee. Log mujhe busy bee pukarte hai. Kyun? Kyunki main hamesha hi busy rehta hu. Isiliye people call me the busy bee. My body has 3 main parts. मेरे body में 3 main parts है. So let us study the 3 main parts of the bee's body. The first is the head, sir. Second, the mid section, बीच में वाला section, that is, or the thorax. The mid section or the thorax. उसको mid section भी बोलते हैं or else the thorax. Third, the back section or the abdomen. The back section or the abdomen. So now let us study through the picture. The first, the head. जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे उसकी eyes के ऊपर बिल्कुल उसका head है. उसकी eyes, उसका head. And then the antennas. Antennas are nothing but the fillers. In the textbook, you can see the antennas as the spelling of fillers. The next is second, the midsection or the thorax. Uske beech mein jo hai wo thorax. In the bold letters, you can clearly see the thorax. And thorax ke bilkul niche uske legs hai. Jo ke thorax mein hi aate hai, the midsection mein. And the last, that is the back section or the abdomen. Wo sabse aakhir mein hai. Abdomen mein kya kya hai? Upar do wings hai and niche stinger. स्टिंगर मतलब जिससे वो काटता है, एक कांटे जैसा रहता है उसके बॉडी पार्ट में, दैट इज स्टिंगर. स्टिंगर और एल्स द स्टिंग, जिससे वो बाइट करता है, या तो वो कांटे जैसा पार्ट हमें लगता है या तो चुभता है. सो द 3 मेन बॉडी पार्ट्स आर द हेड, द मिड सेक्शन और द थोरेक्स, द थर्ड द बैक सेक्शन और द एब्डोमेन. The head has eyes, fillers and mouth. उसके सर में, head में, eyes, fillers and mouth. जो कि आप यहाँ पे देख सके, the first head, eyes and fillers, that are antennas. यहाँ पे जो antennas है, वो fillers है. The thorax has wings and legs. Thorax has wings and legs. यहाँ पे आप देख सकते हो, thorax में विंग्स है एंड डाउन इट्स लेग्स. द एब्डोमेन हैज अ स्टिंग एट द एंड. एब्डोमेन में क्या है नीचे? स्टिंगर, दैट इज द स्टिंग. जैसे कि मैंने बोला, एक कांटे जैसा पार्ट रहता है जिससे वो बाइट करता है, और एल्स वो कांटा हमें चुभता है, दैट इज द स्टिंगर और एल्स द स्टिंग. आई हैव 6 लेग्स एंड 2 टाइनी विंग्स. मेरे पास 6 लेग्स, 6 पैर है एंड 2 टाइनी विंग्स,
दो विंग्स हैं। यू कैन हियर माई बज व्हेन आई फ्लाई। जब हनी बी फ्लाई करता है तब वो एक नॉइस, एक साउंड करता है, दैट इज द बज, काइंड ऑफ बज, दैट इज द हनी बी साउंड, दैट्स ऑलवेज अराउंड व्हेन द हनी बी फ्लाइज। आई हैव स्टिंग, जैसे कि मैंने बताया उसके एब्डोमेन पार्ट में एक काटे जैसा पार्ट, दैट इज अ स्टिंग। आई हैव अ स्टिंग बट आई डू नॉट हर्ट एनी वन, बट मैं किसी को हर्ट नहीं करता, मैं किसी को परेशान नहीं करता। आई यूज माई स्टिंग ऑन दोज ओनली हु टीज मी। मैं अपना स्टिंग तब भी यूज करता हूँ जब मुझे कोई तंग करता है, टीज दैट इज तंग करना। जब उसे कोई परेशान करेगा, उसे कोई तंग करेगा, तभी वो बाइट करेगा। At that time, the bee used to sting. तभी वो sting करेगा। But I feel very sad when I sting someone. But मुझे बहुत दुख होता है जब मैं किसी को sting करता हूँ। Why? Because I die soon after. उसके तुरंत बाद मैं मर जाता हूँ। He passes away soon after. The bee dies soon after. जब भी किसी को स्टिंग करता है उसके तुरंत बाद वो मर जाता है। आई लव फ्लावर्स, बी को फ्लावर्स बहुत पसंद है। आई फ्लाई फ्रॉम फ्लावर टू फ्लावर, वो एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर में उड़ता रहता है और जाके बैठ जाता है फ्लावर में। आई कलेक्ट देयर स्वीट ज्यूस, वो फ्लावर में से एक वो स्वीट ज्यूस वो कलेक्ट करता है, एक मीठा सा ज्यूस, दैट इज अ लिक्विड बी यूज टू कलेक्ट। दिस ज्यूस इज कॉल्ड नेक्टर। जो वो ज्यूस कलेक्ट करता है फ्लावर में से, उस स्वीट ज्यूस को हम क्या कहेंगे? नेक्टर। दैट स्वीट ज्यूस इज बीन कॉल्ड एज नेक्टर। इट इज वेरी स्वीट, वो बहुत ही स्वीट यानी कि मीठा होता है। आई स्टोर इट इन माई हाउस, वो अपने घर में स्टोर करके रखता है क्या? नेक्टर, जो फ्लावर में से उसने कलेक्ट किया वो उसके घर में वो स्टोर, और एल्स कलेक्ट जो किया हुआ है वो अपने घर पे रखता है। आफ्टर सम टाइम द नेक्टर चेंजेस इनटू हनी, जो स्वीट जूस यानी नेक्टर बी ने कलेक्ट किया है वो थोड़े टाइम रखने के बाद वो कन्वर्ट हो जाता है हनी में, वो हनी में बदल जाता है। You can see in the picture on the right side, that is honey. वो honey में बदल जाता है क्या? Nectar. Nectar changes into honey. This honey is my food. वो उसका food है, वो honey खाता है। It is for you too. वो हमारे लिए भी है क्योंकि हम भी honey consume करते हैं, हम भी honey खाते हैं। My house is very big. मेरा घर बहुत ही बड़ा है। इट इज़ कॉल्ड अ बीहाइव। बी के घर को क्या हम बोलेंगे? वेयर द बी स्टेज इज बीहाइव। उसके घर को हम क्या बोलेंगे? बीहाइव। इट हैज़ मैनी टाइनी रूम्स, उसमें बहुत ही छोटे छोटे रूम्स, टाइनी मतलब छोटे छोटे रूम्स होते हैं। ईच रूम इज कॉल्ड अ सेल। हर कोई रूम को हम क्या कहेंगे? सेल। उसको क्या हम कहेंगे? सेल। आई लिव इन माई हाउस विद द अदर मेम्बर्स ऑफ माई फैमिली। मैं अपने घर में मेरे अलावा कई और मेम्बर्स के साथ मैं रहता हूँ। आवर फैमिली इज वेरी लार्ज, मेरा फैमिली बहुत ही बड़ा है। इट हैज़ मैनी थाउजेंड मेम्बर्स, हजारों से भी ज़्यादा मेम्बर्स है मेरी फैमिली में। All the members of our family work very hard. मेरे फैमिली के members हर कोई बहुत ही मेहनतू है, वो बहुत ही hard work करते हैं। We do all the work together. हम सब साथ में मिलके काम करते हैं। We make our house and look after it. तो bees अपना घर खुद ही बनाते हैं
वो अपना घर खुद ही बनाते हैं एंड लुक आफ्टर इट दैट मीन्स वो उसका ध्यान रखते हैं. लुक आफ्टर इट दैट मीन्स वो उसका ध्यान भी रखते हैं. किसका? उसके घर का. वो घर भी खुद बनाते हैं और उसका ध्यान भी रखते हैं. वी प्रोटेक्ट इट फ्रॉम एनिमीज. वो एनिमीज से उसको प्रोटेक्ट करते हैं. किसको? घर को. एनिमीज यानी मैंने बताया था इन अवर अर्लियर वीडियो दैट इज एनिमीज आर दुश्मन. फ्रेंड का ऑपोजिट क्या मैंने कहा था? एनिमी. सो द सेम ओवर हियर इज एनिमीज. सो वी प्रोटेक्ट इट फ्रॉम एनिमीज. वो उसके दुश्मन के दुश्मन से बचने के लिए उसको प्रोटेक्ट करते हैं घर को. लुक हाउ हार्ड वी वर्क. देखो हम कितना हार्ड वर्क करते हैं. टू मेक वन लिटिल स्पून ऑफ हनी. सिर्फ एक चम्मच हनी बनाने के लिए वी हैव टू विजिट 4,000 फ्लावर्स. सिर्फ एक स्पून यानी एक चम्मच हनी बनाने के लिए बीज गो टू 4,000 फ्लावर्स. 4,000 से भी ज़्यादा फ्लावर्स सिर्फ एक चम्मच हनी बनाने के लिए लग जाता है. Our king and queen also live with us. King and queen भी bees के साथ रहते हैं. The drone is our king. Now, drone जो है वो उसका king है. So, drone कौन है? In the picture, you can see the first that is the drone. In between is the queen. And the third that a worker. Or else the normal bee. So the drone is our king. He is very fat. वो बहुत ही मोटा होता है. He does nothing all day. वो कुछ भी नहीं करता. पूरे दिन खाली ही बैठता है. वो कुछ नहीं करता. He remains idle. तो idle मैंने क्या कहा था? जो free बैठता है, जो कुछ नहीं करता. That is idle. He remains idle. So he sits idle. वो कुछ भी नहीं करता. The queen also remains idle. Now in the center in the picture you can see is the queen. वो भी कुछ नहीं करती. The queen also remains idle. वो भी फ्री बैठी रहती है. But the queen lays eggs. Queen क्या lays करती है? Eggs. So this was all for the chapter. The summary of this chapter is bees का हमने bees के बारे में क्या क्या पढ़ा. How the bees makes honey. How bees makes his home. How bees collects the honey or else nectar से honey कैसे convert होता है. And the three main body parts of the bees that is the head, thorax and the abdomen. So this was all for the day. Now let's move on towards the exercise for the same chapter. First question. Take the right answer. First one, who makes honey for us? Honey कौन बनाता है? So, king भी नहीं, वो तो free ही बैठता है. Queen भी नहीं, वो भी free बैठती है. She lays eggs, वो eggs देती है. तो कौन बनाता है honey? Worker bee. The third in this picture you can see that is worker bee. वो honey बनाता है. Second, how many legs does the bees have? Bees के कितने legs है? Then six. How many wings? Wings कितने हैं bees के? Only two. What does the bee collect from flowers? Bees flowers में से क्या collect करते हैं? Nectar. वो पहले nectar collect करेंगे और फिर वो nectar बदलेगा honey में. So flower में से जो collect होता है that is the sweet juice जो कि मैंने कहा था nectar. Sweet juice को हम क्या बोलेंगे? Nectar. फिर nectar थोड़ी देर बाद convert हो जाता है honey में. So initially, the bees collect nectar from the flowers. Next question. Fill in the blanks with correct word. Bees live in a... Bees कहाँ पे रहते हैं? Bees के घर को मैंने क्या कहा था? क्या बोलेंगे हम? Beehive. So bees live in a hive. That is beehive. Bees are always busy. Bees... हमेशा बिजी रहते हैं. थर्ड, द नेक्टर इज वेरी स्वीट. स्वीट जूस को हम नेक्टर कहेंगे. सो द नेक्टर कैसा होता है? वो बहुत ही मीठा होता है. बीज कलेक्ट नेक्टर फ्रॉम. नेक्टर बीज कहाँ से कलेक्ट करते हैं?
from the flowers. Fifth, the beehive has many tiny cells. Beehive में many tiny cells रहते हैं. Sixth, the king of bees is called a, bees के king को हम क्या बोलेंगे? Drone. The king of bees is called a drone. The word power. First is match opposite words. First, live मतलब जीना. तो opposite side आप देख सकते हो सबसे last, that is die, that is मरना. Live का opposite die, that is मर जाना. Second, love, उसका opposite hate. Love मतलब प्यार. And hate, that is नफरत, hate करना. Third, hard. Hard मतलब base एकदम hard, मजबूत रहता है. उसका opposite क्या रहेगा? एकदम soft. Fourth, busy. Busy मतलब एकदम to get engaged in some work, that is busy. उसका opposite क्या रहेगा? Idle. Busy and the opposite of busy is idle. मतलब मैंने क्या कहा था? जो free बैठता है, वो कुछ भी नहीं करता. Fifth, head. Then the opposite of head is tail. Sixth, sweet. मतलब मीठा. The opposite of sweet is bitter. Bitter मतलब कड़वा. Second, match the words to make one word. Match these words to make one word. आपको एक word बनाने के लिए ये words को match करने हैं. So the first is any one, जो already दिया गया है. The second is bee. So आप opposite box में देख सकते हो the suitable word, that is bee hive. तो ये हो गया bees का घर, that is bee hive. Third, home, work. Flower, pot. जिसमें हम flowers रखते हैं, pot में, वो है flower pot. Fifth, honey, bee, that is मधुमक्खी. Write the she words of the following words from the box below. So, आपको she words लिखने हैं. So, again, ये topic आ गया grammar का. मैंने जो पहले पढ़ाया था, masculine and feminine. So, this is the same topic as we have studied before. Masculine and feminine. So, आपको ये दिए गए box में से, आपको she words ढूंढने हैं. तो, already question में he words दिए गए. He words are masculine words. And उसके she words, that is feminine. So the first over here is dog, that is male, that is he word. उसका she word आएगा bitch. Second, king का आएगा queen, that is she word. She word of king is queen. Third, cock, that is hen. Horse का आ जाएगा mare. Uncle, aunt. Father, mother. Drone, that is क्या कहा था? Drone honeybee में जो fat रहता है, drone रहता है king. So drone is the king. So उसका she word आएगा यहाँ पे queen. क्या आएगा? Queen. Brother, then sister. Sorry, in the seventh, drone का she word आएगा bee. सेवेंथ में ड्रोन का शी वर्ड आएगा बी. एंड द एट्थ, ब्रदर का शी वर्ड इज सिस्टर. फाइंड आउट द करेक्ट वर्ड फॉर ईच डिस्क्रिप्शन एंड फिल द पजल. आपको यहाँ पे एक करेक्ट वर्ड, दैट इज द बी लिव्स इन इट. तो एक पजल है, तो आपको ये सॉल्व करने हैं पजल में आंसर्स. सो द फर्स्ट पजल इज द बी लिव्स इन इट. वहाँ पे बीज रहती है, तो बीज कहाँ पे रहती है? इन बी हाइव. सो यू हैव टू फिल द बी हाइव वर्ड इन दिस बॉक्सेस, इन दिस सिक्स स्मॉल बॉक्सेस यू हैव टू राइट बी हाइव. सेकेंड, इट इज़ द किंग ऑफ बीज. बीज का किंग कौन था? मैंने कहा था ड्रोन. थर्ड, इट मेक्स हनी फॉर अस. हनी कौन बनाता है हमारे लिए? बी. So you have to write B-E-E in the third row. Fourth, the bee has it on its tail. Bee ke tail mein kya rehta hai? Maine kaha tha jo kaatta hai, chupta hai, kya? That is
स्टिंग. फिफ्थ, द बी कलेक्ट्स इट फ्रॉम फ्लावर्स. मैंने कहा था एक स्वीट ज्यूस बीज फ्लावर में से कलेक्ट करती है फर्स्ट, फिर वो हनी में बदल जाता है, तो वो क्या है? नेक्टर. सिक्स्थ, द बी मेक्स दिस साउंड व्हेन इट फ्लाइज. जब बी हमारे इर्द गिर्द उड़ता है तब वो कैसे आवाज बनाता है? दैट इज बज, दैट इज बज साउंड, बी यू जेड जेड. सो दिस वॉज द पजल यू हैव टू सॉल्व. सो दिस वॉज ऑल फॉर द डे. आपको ये एक्सरसाइज यहाँ तक ही कंप्लीट करनी है एंड रेस्ट ऑफ वी विल बी कंटिन्यूइंग इन अवर नेक्स्ट वीडियो. सो दिस वॉज ऑल फॉर द डे. यू हैव टू कंप्लीट दिस एक्सरसाइज एंड हैव अ नाइस डे. थैंक यू.